मोटर की आवाज़। ऊपर एम्पेयर भी दिखा रही है, यहाँ पे ऊपर एम्पेयर यहाँ है। ठीक है जी, 0.36 लिखा है यहाँ पे एम्पेयर है। और तो ये एम्पेयर देख कितनी ज़्यादा लेगी एम्पेयर। 27 एम्पेयर ले रही है। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल दोस्तों। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि 750 वाट ई रिक्शा BLDC मोटर दोस्तों जो कि ख़राब हो चुकी है दोस्तों, वो कैसे ख़राब हुई, क्या क्या इसके अंदर फॉल्ट आए, और दोस्तों सारी चीज़ें इस वीडियो में क्लियर करेंगे दोस्तों। और कैसे आपको अपनी मोटर जो है सही तरीके से रखनी चाहिए जिससे कि ये ज़्यादा लाइफ तक चले दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो सब फॉल्ट इसी वीडियो में कवर करेंगे दोस्तों। ठीक है, इसी वीडियो में कवर करेंगे, तो दोस्तों वीडियो पर बने रहें। ठीक है, और अब ये चल नहीं रही है दोस्तों क्योंकि ये जो है अंदर से ख़राब हो गई है। सारे फॉल्ट मैं बताऊंगा, अब ये कबाड़े में जाएगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या प्रॉब्लम आई वो सब मैं इस वीडियो में डिस्कस करूँगा दोस्तों। अगर आप न्यू हैं तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। इसमें देखिए दोस्तों, सबसे पहले क्या हुआ था कि जब ये मोटर, हेलो दोस्तों, तो अभी हम देखते हैं इस मोटर में क्या प्रॉब्लम आई थी जिसकी वजह से मोटर ख़राब हो गई है। बिल्कुल अब दोस्तों एक कबाड़े में जाएगी, अब इसका हम यूज़ नहीं कर सकते हैं दोस्तों। तो आपको भी ध्यान रखना है दोस्तों कि आपको क्या क्या करना होगा। ठीक है दोस्तों, जिससे कि ये मोटर ख़राब ना होए। तो दोस्तों इसमें दोस्तों सबसे पहले क्या हुआ कि इसके अंदर यहाँ से पानी चला गया था मोटर के अंदर। ठीक है, और उसके बाद ये दोस्तों इसका जो पीछे वाला बेयरिंग था वो है ख़राब हो गया था दोस्तों। ठीक है, जिसकी वजह से दोस्तों ये टच करने लग गई अंदर का जो रोटर है, और उसके बाद ये मोटर जो है बिल्कुल ख़राब हो गई। ठीक है, और इसके अंदर आवाज़ें आने लग गई अजीब अजीब तरीके की। उसके बाद से ये ख़राब हो गई और मैंने सोचा कि ये मोटर ऐसे ही आवाज़ कर रही होगी, तो मैं इसे चलाता रहा कंटिन्यूसली। ठीक है दोस्तों, फिर एक दिन क्या हुआ कि ये जो मोटर है वो एकदम से क्या है बैटरी ज़्यादा पीने लग गई। ठीक है, मतलब कि जहाँ पर ये मतलब कि जैसे कि एक बार फुल चार्ज में 40 किलोमीटर चलती है, उस टाइम पे चली मेरी 20 किलोमीटर। ठीक है दोस्तों, तो 20 किलोमीटर चलने के बाद ये जो उसके बाद बंद हो गई गाड़ी हमारी। ठीक है, उसके बाद हमें धक्का मारना पड़ा, इसमें ये हो गया था। और मोटर बहुत ज़्यादा हीट हो रही थी स्टार्टिंग, जब ये टच हो रहा था इसके अंदर ऑटोमेटिकली टेम्परेचर जो था इसका बढ़ रहा था बहुत ज़्यादा। मैंने सेंसर लगाया हुआ था यहाँ पे, टेम्परेचर सेंसर, जिससे मुझे पता चला। ठीक है, उसके बाद ठीक है दोस्तों, टेम्परेचर सेंसर लगाया हुआ था जिससे मुझे पता चल गया कि मोटर में कुछ ना कुछ गड़बड़ी है। उसके बाद भी मैं चलाता रहा, मैंने सोचा कि ऐसे ही कुछ आवाज़ आ रही होगी और ये ऐसे ही कर रही होगी। ठीक है, फिर मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया दोस्तों। ठीक है, उसके बाद क्या किया था दोस्तों, मैंने इसकी जो मैग्नेट है वो मिलना काफ़ी मुश्किल काम है दोस्तों। ठीक है, और अब आपको मिल जाएंगी अगर किसी को चाहिए होगी। 750 वाट 2.5 सेंटीमीटर की इसकी लंबाई और चौड़ाई है मैग्नेट की। ये मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पर, मेरे पास डब्बी में पड़ी हुई हैं। ये है ये वाली मैग्नेट जो पड़ी हुई है यहाँ पे, ये देख सकते हैं यहाँ पर ई रिक्शा की मैग्नेट है। और ये 750 वाट की कैसे भी मैग्नेट आपको मिल जाएगी मेरे पास से। ठीक है, आप ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये सब हुआ था। फिर उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, मैंने इसकी जो उसके बाद एक प्रॉब्लम हो रही थी, मेरे से ये रोटर निकल नहीं रहा था। फिर मैंने क्या करा, ये जो हथौड़े से इस पर चोट मारी थी, हथौड़े से चोट मारने पे क्या हुआ, जो ये जहाँ रोटर लगता है उसके साइड, जैसे जो रोटर है वो सेंटर में घूमेगा, जहाँ पे ये लगा हुआ था वो मेरे हिसाब से वो मुड़ गया हथौड़े मारने की वजह से, और जिसकी वजह से वो अंदर बाहर हो गया। अब ये क्या है, मैं मोटर जो है वो आवाज़ कर रही है, वो भी इसी वीडियो में मैं दिखा दूँगा लास्ट में। और ये 27 एम्पेयर करंट ले रही है दोस्तों। ठीक है, और ये इम्प्रॉपर तरीके से खोली थी, तो इसलिए भी ये क्या है दोस्तों, कई बार खोलने की वजह से वो अब अंदर से सही तरीके से नहीं घूम रही है, आवाज़ कर रही है। अगर मैं एक बार दिखाना चाहूँ तो देखिए दोस्तों, ये शायद ये नहीं घूम रही है, बहुत ज़्यादा टाइट हो गई है। ठीक है दोस्तों, नहीं हाथ से नहीं घुमा पाऊँगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आवाज़ कर रही है। ठीक है,
तो अब दोस्तों फटाफट शॉर्टकट में चलते हैं वीडियो को लेकर। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि ये मोटर कैसे बच सकती थी अगर ख़राब होने से। दोस्तों जब ये ख़राब हुई, जब बैरिंग इसका टूटा था, तभी हमें बिना हल्कस किए ये रोटर था तुरंत निकालना चाहिए था हमें, ठीक है। तुरंत निकाल कर जब भी हमें पता चला था कि इसके अंदर हल्की सी भी अलग आवाज़ आ रही थी, तुरंत इसका रोटर निकाल लें और इसका जो बैरिंग है वो SKF कंपनी का लगाएं दोस्तों, ठीक है। SKF नंबर 1 कंपनी है, जिससे कि मोटर की लाइफ अच्छी हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। मतलब कि वो जो बैरिंग है 4-5 साल निकाल देगा मेरे हिसाब से तो, क्योंकि नॉर्मल बैरिंग जब है 3 साल इसके लगे हुए थे, जो नॉर्मल बैरिंग वो 3 साल निकाल दिए उसने, ठीक है। उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आई और उसकी वजह से मेरी 3 मैग्नेट भी टूटी बैरिंग की वजह से। मैग्नेट टूट गई और मैग्नेट मार्केट में मिलना बड़ा मुश्किल था दोस्तों, बहुत मुश्किल से इसकी मैग्नेट मिली हैं। अगर किसी भाई को चाहिए हो तो मैग्नेट मेरे से ले सकता है दोस्तों, अच्छी क्वालिटी की आपको चार्ज मैग्नेट मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। मैं कुरियर के द्वारा आपको पहुंचा दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो इसके बाद क्या हुआ फिर, ये अब प्रॉब्लम इसके अंदर आ रही है, मोटर के अंदर मोटर घूम नहीं रही है, ठीक है। और अब ये मोटर बिल्कुल एक तरीके से ख़राब है, ठीक है। तो जब भी इसका बैरिंग कटे तुरंत इसे बैरिंग चेंज करो, ठीक है। उसके बाद ये जो नट है दोस्तों वो काफ़ी ध्यान से लगाने हैं, चारों एकदम बराबर कसने, मतलब थोड़ा ये कसेंगे फिर ये कसेंगे फिर वो इस टाइप से कसना है। मोटर के कसने का भी तरीका होता है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ये जो है मोटर आपकी जो है सही रहेगी, ठीक है। इसके ऊपर हथौड़े नहीं बजाने, हथौड़े मैंने रोटर पे बजाए थे, उसकी वजह से ख़राब हो गई है मोटर। मुझे नहीं पता था दोस्तों कि ये अंदर से जो जहाँ पे रोटर लगा हुआ होता है वो वहाँ से अंदर से भी ख़राब हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों मैंने क्या किया है, इसका जो रोटर है वो भी घिसा है हल्का हल्का रेगमार से, और जो अंदर जहाँ पे रोटर लगा होता है वहाँ पर भी मैंने घिस लिया है। पर ये मोटर जो है बिल्कुल भी नहीं चल रही है दोस्तों, बिल्कुल भी नहीं चल रही है। थोड़ा सा चलाने के बाद, जैसे कि मतलब कि 2 मिनट चलाएँगे दोस्तों, इसका टेम्परेचर इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि मतलब इसमें धुआँ निकलने वाला होता है यहाँ से, मतलब मुझे पता चल जाता है, फिर मैं रोक देता हूँ ताकि जले ना, ठीक है। अब इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, इसकी वाइंडिंग कुछ काम नहीं आएगी, ठीक है दोस्तों। ये कबाड़े में जाएगी, ठीक है। बस इसकी जो मैग्नेट है वो किसी भाई को चाहिए तो बता देना, ठीक है। 200 रुपये पीस के हिसाब से दोस्तों मैं इसे बेचूँगा मैग्नेट को, क्योंकि मुझे काफ़ी बड़ी मुश्किल से मिली है और बहुत महंगी मैग्नेट मिली है मेरे को, ठीक है। अच्छी क्वालिटी की न्यू मैग्नेट लगी है इसके अंदर। अब जो है किसी को चाहिए हो तो बता देना, ठीक है दोस्तों। तो सारी जो थी दोस्तों, सारे फॉल्ट थे वो मैंने बता दिए इस वीडियो में कि क्या क्या था। बस यही है, जब भी इसमें आवाज़ आए तो तुरंत इसका सॉल्यूशन यही है, बैरिंग बदलो, तुरंत इसे प्रॉपर तरीके से खोलना चाहिए दोस्तों। कोई भी मोटर हो, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, प्रॉपर तरीके से खोलो ताकि मैग्नेट ना टूटे, और उसके बाद तुरंत इसे लगा दो, ठीक है। और लगाने के बाद इसमें चलाओ इसे, ठीक है। और एक चीज़ और है दोस्तों, इसकी जो तार थी वो भी मतलब कि जो यहाँ से थी कट गई थी, मतलब कि, तो उसमें ऐसा लग रहा था कि ये कभी इससे बॉडी से टच ना हो जाए। तो इसके बाद भी मैंने यहाँ पे तार वगैरह के ऊपर टेप लगाई है, दोबारा तार अलग किए हैं सारे, पर ये फिर भी नहीं चले। वाइंडिंग इसकी सही है, और ये जो बस ये हीटिंग की प्रॉब्लम है और ये कहीं अंदर रगड़ खा रही है, ये होगी नहीं, ठीक दोस्तों, ठीक है। अब ये इतनी ज़्यादा रगड़ खा रही है कि 27 एम्पेयर करंट ले रही है फुल थ्रोटल पर, ठीक है, और जो कि बहुत बेकार है, ठीक है। थोड़ी देर चलाएँगे ये मोटर पूरी जल जाएगी एकदम से, तो इसलिए मैं नहीं चला रहा हूँ इस वीडियो में, ठीक है दोस्तों। इस वीडियो में नहीं चला रहा हूँ मैं। और दोस्तों अगर आपको किसी भी टाइप की मैग्नेट चाहिए हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं नंबर दे दूँगा, उसमें आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके कैसे भी मैग्नेट चाहिए हो या कोई भी पार्ट मोटर से रिलेटेड, जैसे ई रिक्शा साइकिल वगैरह की मोटर चाहिए हो तो आप कांटेक्ट करें मेरे को। ये मैंने मैग्नेट दिखा दिया, किसी भाई को चाहिए हो तो कांटेक्ट करें, ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी, ठीक है। और बस इसमें ज़्यादा ऐसा कुछ था नहीं। सेंसर मैचिंग के बाद में नहीं चल रही, मिस्त्री से भी पूछा था, उसके बाद भी आवाज़ नहीं गई है इसके अंदर से, जो आवाज़ है वो तो है ही, ठीक है। ये इसलिए घूम रही है क्योंकि दोस्तों मैंने अंदर की गिरारी निकाल दी है, मैंने सोचा पहले से चला लेता हूँ, बार बार क्यों लगा के देखो, इसलिए तो अंदर से वो जो गिरारी होती है वो निकाल रखी है, इसलिए ये अभी ऐसे घूम रही है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे दोस्तों और फॉल्ट के बारे में। ओवर हीटिंग दोस्तों जब रगड़ खाती है तभी ओवर हीट होती है मोटर, ऐसे कभी ओवर हीट नहीं होगी दोस्तों, मोटर के अंदर ये होता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ज़बरदस्त वीडियो में लेके आऊँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।